में आप देख रहे हैं खबर फास्ट, तेज खबर पैनी नजर। ब्रेक के बाद स्वागत है आपका। चलिए रुक करते हैं इस बीच आ रही बड़ी खबर का। औरैया से आ रही ये बड़ी खबर। औरैया में सीएम के आदेश हुए हवा हवाई। सरकारी दफ्तर में खर्राटे ले रहे कर्मचारी कैमरे में हुए कैद। वर्किंग डे और वर्किंग पीरियड के दौरान सोते दिखे कर्मचारी। बड़ी खबर औरैया से। जनता की शिकायतों का निवारण करने के बजाय सोने में व्यस्त दिखे कर्मचारी। विकास भवन में डीपीओ कार्यालय का मामला। औरैया के विकास भवन में डीपीओ कार्यालय की ये तस्वीरें आपको हैरान कर देंगी और सोचने पर मजबूर कर देंगी कि अगर इस तरीके से काम होता है तो कैसे काम होगा। और ज्यादा जानकारी के लिए हमारे सहयोगी जितेंद्र इस पर जुड़ गए हैं। जितेंद्र, आपसे इस पर जानकारी हम चाहेंगे। जरा बताएं कि ये जो तस्वीरें हैं ये किस वक्त कैमरे में कैद हुई हैं और कि क्या वक्त हो रहा था। वक्त वर्किंग डे था और काम करने का वक्त था, लेकिन इस तरीके से सभी सो रहे हैं। जी, मैं बिल्कुल बताना चाहूंगा, कल की तस्वीरें हैं जब शासन द्वारा महत्वपूर्ण मेला लगाया जा रहा था जन समस्या सुनने का। उस वक्त जहां ग्राम प्रधान और जनता की समस्या सुनने के लिए इनकी महत्वपूर्ण जिम्मेदारी थी। उस समय लगभग 10-11 के समय कल सोते नजर आए। जब उनका वीडियो पत्रकार महोदय लोग बना के जब वायरल हुआ तब अधिकारियों की नींद जागी। उन्होंने स्पष्टीकरण नोटिस जारी किया। संज्ञान लिया गया है मामले को लेकर। क्या कार्रवाई अमल में अभी तक लाई गई है? अभी तक एक सिर्फ पत्र लिखा गया है, कारण बताओ नोटिस इन लोगों को जारी किया। अभी तक क्या कार्रवाई हुई इसमें सिर्फ एक चिट्ठी जारी की गई है, कारण बताओ नोटिस कैसे सो रहे थे, क्या नोटिस इनको जारी किया गया कर्मचारियों के खिलाफ। जितेंद्र, जिस वक्त ये तस्वीरें कैमरे में कैद हुई हैं, कितने कर्मचारी इस वक्त यहाँ पर मौजूद थे इस कक्ष में, और क्या यहाँ पर लोग भी इंतजार कर रहे थे कि कब यहाँ पर उनका नंबर आए और वो अपनी समस्या का निवारण कराएं? जी, आप सीधे अपनी टीवी स्क्रीन पर और मोबाइल पर जो देख सकते हैं आप लोग कि किस तरीके से सोते नजर आ रहे हैं। महत्वपूर्ण 3 कर्मचारी हैं, उन पर महत्वपूर्ण जिम्मेदारी है। शासन की मंशा को, मुख्यमंत्री की मंशा को पूर्ण करने के लिए इन पर महत्वपूर्ण जिम्मेदारी है। पेंशन जैसी व्यवस्था, अन्य विकास भवन में महत्वपूर्ण पद पर बैठे हैं, इसके बाद भी सो रहे हैं। ये बड़ी लापरवाही है। मुख्यमंत्री के मंसूबे पर पानी फिरते नजर आ रहे हैं। जितेंद्र, एक बार हम फिर से चाहेंगे आप बताएं कि जो डीपीओ कार्यालय है किस तरीके से ये काम करता है, कैसे इसका संबंध जो है आम जनता से सीधे जुड़ता है, और क्या ये एक कड़ी का काम करता है जनता और सरकार और प्रशासन के बीच? जी जी, बिल्कुल बताना चाहूंगा। ये सीधा मुख्य विकास अधिकारी कार्यालय विकास भवन का मुख्य हिस्सा होता है और डीपीओ जो होते हैं कार्यक्रम अधिकारी, जनपद के महत्वपूर्ण कार्यक्रम अधिकारी हैं। सारी जो जनता की से जुड़ी समस्याएं हैं इन विभागों से होकर गुजरती हैं। इनके द्वारा फाइल स्वीकृत की जाती है, जो सीधा शासन को, जनता को सीधा फायदा होता है इनके जवाब से। इस पूरे मामले को लेकर क्या अभी भी संबंधित किसी कर्मचारी की तरफ से कोई सफाई आई है सामने? कारण बताओ नोटिस तो विभाग की तरफ से जारी किया गया है। अभी तक सिर्फ विभाग द्वारा जो डीपीओ है सरद अवस्थी, इनके द्वारा चिट्ठी लिखी गई है विभागीय कर्मचारियों के खिलाफ। बाकी अभी तक ऐसी कोई लोगों की तरफ स्पष्टीकरण नहीं आया विभाग के अधिकारियों द्वारा कि इन पर क्या कार्रवाई की जाएगी। कितने वक्त में जवाब इनसे मांगा गया है, और अगर संतोषजनक जवाब नहीं लगता है विभाग को तो क्या एक्शन हो सकता है इन पर? अभी तो स्पष्टीकरण का समय दिया गया होगा। जब स्पष्टीकरण देगी इसके बाद विभागीय अधिकारी संतुष्ट होते हैं या नहीं होते हैं, या जो खबरें चल रही उसका असर कितना इन विभाग के ऊपर पड़ता है, इन पर कितनी बड़ी कार्रवाई करते हैं, ये तो वक्त बताएगा। चलिए, बहुत शुक्रिया जितेंद्र इस तमाम जानकारी के लिए। तो औरैया के विकास भवन के डीपीओ कार्यालय की तस्वीरें हम आपको चाहते हैं एक बार फिर से हम दिखाएं आपको कि कैसे कर्मचारी जो हैं काम के दौरान, काम के घंटों के दौरान सोते हुए दिखाई दिए हैं। 10 से 11 के बीच, सुबह 10 बजे से 11 बजे के बीच का ये वक्त बताया जा रहा है जब कार्यालय में ये कर्मचारी इस तरीके से सोते पाए गए। और ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ इस वक्त शरद अवस्थी जुड़े हैं और औरैया के डीपीओ कार्यालय के अधिकारी हैं। बहुत स्वागत है सर आपका हमारे साथ इस बातचीत में जुड़ने के लिए। चलिए, लगता है हमारा संपर्क टूट गया है। हम दोबारा से उनसे संपर्क साधने की कोशिश करेंगे। बेहद महत्वपूर्ण ये मामला और जवाबदेही जो है यहाँ पर बनती है उन तमाम
कर्मचारी को जो इस वक्त नींद में खोए हुए हैं, स्वप्न लोक में गुम हैं, जबकि उन्हें इस वक्त जो है लोगों की समस्याओं से जुड़े कार्यों में संलिप्त होना चाहिए था, लीन होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर नींद में ये खोए हुए हैं और खर्राटे भरते हुए दिखाई दे रहे हैं। कैमरे में कैद हुई ये तस्वीरें जब वायरल हुई तो उसके बाद हड़कंप मच गया और डीपीओ कार्यालय के अधिकारी शरद अवस्थी हमारे साथ जुड़ गए। सर, बहुत स्वागत है आपका हमारे साथ इस चर्चा में जुड़ने के लिए और आपसे हम ये जानकारी चाहेंगे। वह उत्तर नहीं दे रही है, कृपया कुछ। चले, लगता है फिर से यहाँ पर हमारा संपर्क नहीं हो पाया है। हम बार बार कोशिश कर रहे हैं उनसे संपर्क साधने की, लेकिन लगता है कि जवाब देने से बचते हुए इस वक्त अधिकारी जो हैं वो दिखाई दे रहे हैं, बच रहे हैं यहाँ पर, क्योंकि मामला ही इतना ज्यादा गंभीर हो जाता है कि किसी का भी जवाब देना मुश्किल हो सकता है इस मामले को लेकर। तो ये वो कार्यालय है जो जनता से जुड़ी समस्याओं को लेकर डील करता है, आगे उन समस्याओं से जुड़ी फाइलों को फॉरवर्ड करता है, देखता है, लेकिन यहीं पर कर्मचारी इस तरीके से खर्राटे भरते हुए दिखाई दे रहे हैं। औरैया विकास भवन के डीपीओ कार्यालय की ये तस्वीरें जहां पर कर्मचारी स्वप्न लोक में खोए हुए हैं। हालांकि विभाग की तरफ से अब कारण बताओ नोटिस इन्हें जारी किया गया है। देखने वाली बात यही होगी कि जो कारण यहां पर बताया जाता है विभाग उससे संतुष्ट होता है या नहीं।